Hey friends, in this video we are going to study about the development of male gametophyte known as pollen grain. It is divided into two sections or two types, the development which is the pre-pollination and the other one is the post-pollination. The pre-pollination is before the pollination process and after the pollination is the post-pollination development. Now the question arises that what is pollination? Pollination is the transfer of the pollen grain from the anther to the receptive stigma. This is called as the process of pollination. Now starting with the pre-pollination development, we know that the microspore is the first cell of the gametophytic generation. That microspore tetrad is formed within inside the pollen sac by the process of meiosis of microspore mother cells. This is we know. So microspore is the first cell of gametophytic generation and it starts germinating in situ, which means within the pollen sac. So we know that jo microspore hai wo germinate karna start kar deta hai in situ pollen sac ke andar, aur wahi microspore jo hai germinate karke kya bana deta hai, pollen grain. So a pollen grain is a partially developed microspore which represents the male gametophyte. So partially germinated microspore is called the male gametophyte, and we know that microspore starts germinating within the pollen sac and such a development of gametophyte is called as precocious. So is tarah ki development ko jo gametophyte ki development hai isko kehte hain precocious. अब जो freshly prepared microspore है उसके पास बहुत सारा rich cytoplasm होता है और एक prominent central nucleus है जो कि उसके पास present है. लेकिन जब माइटोटिक डिवीजन होनी होती है, माइटोटिक डिवीजन होने से पहले जो न्यूक्लियस है वो पेरिफरी में शिफ्ट हो जाता है, थोड़ा सा साइड में शिफ्ट हो जाता है और उसका जो देयर इज अपीयरेंस ऑफ ए लार्ज सेंट्रल वैक्यूल. तो बहुत बीच सेल के अंदर एक बहुत ज्यादा लार्ज सेंट्रल वैक्यूल की फॉर्मेशन हो जाती है जिसके कारण जो न्यूक्लियस है वो पेरिफरी में शिफ्ट हो जाता है एंड साइमल्टेनियसली द वॉल ऑफ माइक्रोस्पोर कंटिन्यू टू डिफरेंशिएट. और उसी के साथ साथ जो है जो वॉल है माइक्रोस्पोर्स की वो भी कंटिन्यू करती रहती है, डिफरेंशिएट होती है. अब हमें पता है वॉल कौन सी है, एक्साइन एंड इंटाइन, विच वी हैव ऑलरेडी स्टडीड इन द प्रीवियस वीडियो. तो एक्साइन और इंटाइन लेयर जो है वो भी साथ ही साथ डिवाइड करती रहती है, बनती रहती है और पोलन ग्रेन की फॉर्मेशन इस तरह से हो जाती है. अब हम देखें तो दिस वी कैन अंडरस्टैंड इट थ्रू द डायग्राम ऑल्सो. सो दिस इज अ माइक्रोस्पोर टेट्रेड, दिस इज अ माइक्रोस्पोर टेट्रेड इन विच आउट ऑफ विच अगर एक सेल को बीच में से निकाल लिया जाए और उसको हम कहते हैं माइक्रोस्पोर. नाउ इट्स नॉट अ टेट्रेड, इट्स अ माइक्रोस्पोर हैविंग अ सेंट्रली प्लेस्ड न्यूक्लियस एंड रिच इन साइटोप्लाज्म एंड बिफोर द फर्स्ट माइटोटिक डिवीजन द न्यूक्लियस शिफ्ट टूवर्ड्स द पेरीफरी ड्यू टू द अपीयरेंस ऑफ ए लार्ज सेंट्रल वैक्यूल. तो यहाँ पे बहुत बड़ा सेंट्रल वैक्यूल बनने जा रहा होता है जिसके कारण जो है न्यूक्लियस जो है वो पेरीफरी में शिफ्ट हो जाता है और साथ ही साथ जो है जो वॉल लेयर्स हैं वो भी कंटिन्यू करती रहती हैं, डिफरेंशिएट होती हैं. तो एक्साइन एंड टाइन की फॉर्मेशन भी देखो इसी के बाद होना शुरू हो जाती है. अब ये जो न्यूक्लियस है, नाउ द माइक्रोस्पोर न्यूक्लियस डिवाइड्स mitotically to form the two daughter nuclei and the in which results in the formation of a small generative cell and a much larger vegetative cell. तो ये वाला portion जो है vegetative cell का है और ये जो छोटा सा portion है ये generative cell का है, right? And after that a wall layer is formed obliquely between the vegetative cell and generative cell and this is how the two cells, एक ही cell के अंदर pollen grain के अंदर एक vegetative cell की formation हो जाती है और एक generative cell की. एक और चीज जो vegetative cell है इसको tube cell भी कहा जाता है. Remember, vegetative cell is also called as the tube cell. Now, a layer of callose is deposited around the generative cell. तो generative cell के आसपास जो है एक layer बन जाती है callose की और इसके कारण क्या होता है कि the generative cell loses the contact with the wall layer of microspore and it lies freely in the cytoplasm. Generative cell जो है इस wall से टूट जाता है और freely जो है cytoplasm के अंदर lie करता है. So this we can see in this diagram here. This is the generative cell which lies freely in the cytoplasm. And what happens is now that the callose layer is dissolved and the generative cell attains
एलिप्सॉइडल, लेंटिक्युलर और हॉर्सशू शेप। तो जनरेटिव सेल के पास एलिप्सॉइडल, लेंटिक्युलर, हॉर्सशू शेप जो है वो आ जाती है। एंड जो जनरेटिव सेल है इट हैज लिमिटेड नंबर ऑफ ऑर्गेनलीज। जनरेटिव सेल हैज लिमिटेड नंबर ऑफ ऑर्गेनलीज। ऑन दी अदर हैंड दी वेजिटेटिव सेल हैज लॉब्ड सेंट्रल न्यूक्लियस दैट लाइज इन द वैक्यूलेटेड साइटोप्लाज्म पैक्ड विद ऑर्गेनलीज, स्टार्च ग्रेन्स, लिपिड्स एंड प्रोटीन्स। एंड इन मेजोरिटी ऑफ द एंजियोस्पर्म्स हियर द इन मेजोरिटी ऑफ एंजियोस्पर्म्स द पोलन ग्रेन्स आर शेड फ्रॉम द एंथर एट द बाइसेल्ड स्टेज। व्हाट हैपन्स इज दैट कि हर एक जो पोलन ग्रेन है उसके पास एक वेजिटेटिव सेल है और जनरेटिव सेल है। तो ये हो जाती है टू सेल स्टेज, राइट। इसको टू सेल स्टेज कहते हैं। थ्री सेल स्टेज कब बनती है? जब जो जनरेटिव सेल है वो फिर से डिवाइड करे माइटोटिकली, लेकिन बिफोर द डिहाइसेंस ऑफ एंथर, एंथर के टूटने से पहले ही, एंथर के मेच्योर होके टूटने से पहले ही जनरेटिव सेल डिवाइड कर जाए दो में फिर से, तो वो थ्री सेल स्टेज हो जाएगी, जिसमें अब एक वेजिटेटिव सेल का न्यूक्लियस है और दो जनरेटिव सेल के न्यूक्लियस हैं। तो दिस विल बिकम थ्री सेल्ड स्टेज। सो 70% ऑफ द स्पीशीज जो है एंजियोस्पर्म की, उसमें बाय टू सेल स्टेज पे ही जो है डिहाइसेंस हो जाती है एंथर की और पोलन ग्रेन जो है निकल जाते हैं एंथर से बाहर, लेकिन 30% ऑफ स्पीशीज में थ्री सेल स्टेज भी हो सकती है। सो दिस इज द होल प्रोसेस ऑफ द प्री पॉलिनेशन डेवलपमेंट। नाउ व्हाट कम्स नेक्स्ट इज द पोस्ट पॉलिनेशन डेवलपमेंट। नाउ हाउ दिस पोस्ट पॉलिनेशन डेवलपमेंट टेक्स प्लेस। हमें पता है कि अब पोलन ग्रेन जो है वो बन चुका है, तैयार हो चुका है, जिसमें एग्जाइन है, एंटाइन है, जनरेटिव सेल भी है, वेजिटेटिव सेल भी है, जर्म पोर भी है, एपर्चर जिसे हम बोलते हैं जहां पे एग्जाइन एब्सेंट है। तो उस तरह से एक पोलन ग्रेन तैयार हो जाता है। सो हियर वी कैन सी फर्स्ट ऑफ ऑल द डायग्राम ऑफ द पोलन ग्रेन। दिस इज द जर्म पोर वेयर वी कैन सी फॉर्मेशन ऑफ जर्म ट्यूब टेक्स प्लेस एंड हियर द एग्जाइन इज एब्सेंट, और यहाँ पे भी एग्जाइन जो है एब्सेंट है। तो यहाँ पे जो है सिर्फ क्या है, एंटाइन की ही लेयर होती है और एक जर्म पोर होता है। एंड सो एग्जाइन, एंटाइन एंड द होल जर्म पोर एंड द होल पोलन ग्रेन विद द जनरेटिव सेल एंड वेजिटेटिव सेल इज प्रेजेंट ओवर हियर। नाउ बिगिंस द पोस्ट पोलिनेशन डेवलपमेंट। तो इस प्रोसेस के बाद जो है पोस्ट पोलिनेशन डेवलपमेंट यहाँ इसके आगे शुरू हो जाती है, पोस्ट पोलिनेशन। तो हाउ पोस्ट पोलिनेशन अकर्स, वी नो कि जो लिबरेटेड पोलन ग्रेन्स हैं, अब जो एंथर से निकले हुए लिबरेटेड पोलन ग्रेन्स हैं, दे आर ट्रांसफर्ड टू द रिसेप्टिव सर्फेस ऑफ द स्टिग्मा ऑफ द कार्पल विच इज द फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर ऑफ द फ्लावर बाय द प्रोसेस कॉल्ड पॉलिनेशन। तो पॉलिनेशन के से जो पोलन ग्रेन्स हैं वो स्टिग्मा के ऊपर लग जाते हैं। अब स्टिग्मा पे देखें, ऑन द स्टिग्मा द पोलन ग्रेन्स एब्जॉर्ब वाटर एंड स्वेल्स अप विद इन अ फ्यू मिनट्स। पोलन ग्रेन्स जो है वो स्टिग्मा के ऊपर जाते ही पानी को एब्जॉर्ब करते हैं और फूल जाते हैं एंड दे रिलीज वाटर हेल्ड रिकॉग्निशन फैक्टर। तो उसके बाद वो क्या करते हैं, रिलीज करते हैं वाटर हेल्ड रिकॉग्निशन फैक्टर एंड दीज फैक्टर्स डिटरमाइन वेदर द पोलन ग्रेन विल जर्मिनेट ऑन द स्टिग्मा और नॉट। और यही फैक्टर डिसाइड करते हैं कि जो पोलन ग्रेन है वो जर्मिनेट करेगा स्टिग्मा पे या नहीं। अब उसके बाद हमें पता है कि पोलन ग्रेन के पास क्या है, एक वेजिटेटिव सेल है जिसको हम ट्यूब सेल भी कहते हैं। इट एनलार्जेस एंड कम्स आउट थ्रू वन ऑफ द एपर्चर्स और पोलन ग्रेन्स जर्म पोर। वेजिटेटिव सेल और ट्यूब सेल एनलार्जेस एंड कम्स आउट थ्रू वन ऑफ द एपर्चर इन द फॉर्म ऑफ पोलन ट्यूब। सो पोलन ट्यूब की मदद से वो जर्म पोर से निकल जाते हैं वेजिटेटिव सेल और ट्यूब सेल जो है बड़े होके। तो वेजिटेटिव और फ्यूल सेल ट्यूब सेल ने क्योंकि वाटर एब्जॉर्ब किया है तो वो एनलार्ज होके क्या करेगा, पोलन ट्यूब की फॉर्मेशन कर देगा जो कि अपर्चर से बाहर निकल आएगी, राइट। सो यहाँ पे वी कैन सी दी जो यहाँ पे क्या है, ये पोलन ट्यूब की फॉर्मेशन होना शुरू हो गई है, ठीक है। अब क्या होगा, द पोलन ट्यूब ग्रोज बिटवीन द सेल्स, द पोलन ट्यूब ग्रोज बिटवीन द सेल्स ऑफ द स्टिग्मा एंड ट्रांसमिटिंग टिश्यूज ऑफ द स्टाइल एंड द वॉल ऑफ द पोलन ट्यूब इज द एक्सटेंशन ऑफ एंटाइन। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि जो वॉल है पोलन ट्यूब की ये क्या है, एक्सटेंशन है एंटाइन की। हमें पता है पोलन ग्रेन के पास दो लेयर्स होती हैं, एग्जाइन और एंटाइन। तो दोनों ही लेयर्स जो है एग्जाइन और इंटाइन, एग्जाइन का कोई रोल नहीं है पोलन ट्यूब में, पोलन ट्यूब इज द एक्सटेंशन ऑफ इंटाइन। और जो पोलन ट्यूब है इट सिक्रेट्स द एक्सोजीनस पेक्टिनेजेस, द ट्यूब सिक्रेट्स, द पोलन ट्यूब सिक्रेट्स द एक्सोजीनस पेक्टिनेजेस एंड अदर हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स, और बाकी हाइड्रोलिटिक एंजाइम सिक्रेट करती हैं टू क्रिएट ए पैसेज ऑफ इट्स एंट्री।
तो अपनी एंट्री जो है स्टिग्मा के अंदर अपनी एंट्री और स्टाइल के अंदर अंदर अपनी एंट्री लेने के लिए इट सिक्रेट्स एक्सोजीनियस पेक्टिनेसेस एंड अदर हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स एंड ऑल्सो इट एब्जॉर्ब्स नरिशमेंट फ्रॉम द ट्रांसमिटिंग टिश्यूज ऑफ स्टाइल. तो जो स्टाइल के टिश्यूज होते हैं उनके भी उनसे भी नरिशमेंट एब्जॉर्ब करती है पोलन ट्यूब. अब उसके बाद क्या होता है कि जो पोलन ट्यूब है उसके अंदर क्या देखा गया है, उसके अंदर ये देखा जाता है कि कुछ समय बाद जो धीरे धीरे जो ये प्रोसेस कॉन्टिन्यूसली होती जाती है और जो वेजिटेटिव सेल है या जो ट्यूब न्यूक्लियस है, वेजिटेटिव न्यूक्लियस या ट्यूब न्यूक्लियस है, ये माइग्रेट कर जाता है इनटू द पोलन ट्यूब एंड रीचेस द डिस्टल एंड. सबसे नीचे पहुंच जाता है वेजिटेटिव न्यूक्लियस या ट्यूब न्यूक्लियस, वेजिटेटिव या ट्यूब न्यूक्लियस भी बोल सकते हैं. ये क्या करता है पोलन ट्यूब के एंड तक पहुंच जाता है, डिस्टल एंड तक, और जो जनरेटिव सेल है ये भी माइग्रेट करके पोलन ट्यूब के अंदर चला जाता है. और सारा का सारा प्रोटोप्लाज्मिक कंटेंट भी जो है पोलन ग्रेन का वो भी किसमें चला जाता है, पोलन ट्यूब की टिप तक पहुंच जाता है. मतलब जो पोलन ग्रेन है वो अंदर से पूरा पूरा खाली हो जाएगा, उसके अंदर जो वेजिटेटिव न्यूक्लियस है, जनरेटिव न्यूक्लियस है, सारे का सारा प्रोटोप्लाज्मिक कॉन्टेंट है वो सारा का सारा जो है पोलन ट्यूब के अंदर शिफ्ट हो जाएगा. अब जो जनरेटिव सेल है ये डिवाइड करेगा टू फॉर्म द टू मेल गैमेट्स, माइटोटिकली डिवाइड करता है, दो मेल गैमेट बना देगा एंड ईच मेल गैमेट कंसिस्ट ऑफ ए न्यूक्लियस सराउंडेड बाय अ थिन शीट ऑफ साइटोप्लाज्म. तो मेल गैमेट के पास क्या होगा, हर एक मेल गैमेट के पास एक न्यूक्लियस होगा विच इज सराउंडेड बाय थिन शीट ऑफ साइटोप्लाज्म. अब ये चीज जो है हम समझ सकते हैं विद द हेल्प ऑफ डायग्राम. सो हियर इज द डायग्राम. सो व्हाट हैपेंस इज दैट आफ्टर द फॉर्मेशन ऑफ ए पोलन ट्यूब, दिस इज द ट्यूब न्यूक्लियस, दिस इज द ट्यूब न्यूक्लियस. सो ट्यूब न्यूक्लियस और दिस इज द जनरेटिव न्यूक्लियस. तो ये जनरेटिव न्यूक्लियस है जो कि डिवाइड कर रहा है ये ट्यूब न्यूक्लियस है. द जनरेटिव न्यूक्लियस डिवाइड्स टू फॉर्म द टू मेल गैमेट्स. तो यहाँ पे देखो दो मेल गैमेट बन गए, सबसे नीचे ट्यूब न्यूक्लियस आ गया. तो ये तीन सेल स्टेज जो है अभी ट्यूब न्यूक्लियस के अंदर होती है और जितना जितना प्रोटोप्लाज्मिक कंटेंट है वो सारा का सारा किसमें आ जाता है, ट्यूब न्यूक्लियस की पोलन ट्यूब की एंड तक पहुंच जाता है. दिस इज द डिस्टल एंड ऑफ द पोलन ट्यूब. तो यहाँ तक इसके पहुंच जाता है. ऑल्सो ए सीरीज ऑफ कैलोज प्लग, एक सीरीज ऑफ कैलोज प्लग बनती है इन द पोलन ट्यूब एट रेगुलर डिस्टेंस टू सेपरेट दी ओल्डर पार्ट्स. एक और चीज है कि जो ट्यूब न्यूक्लियस है ना पोलन में, ट्यूब न्यूक्लियस, इसका कोई इंपॉर्टेंट फंक्शन नहीं है, ये डिजेनरेट हो जाएगा. ट्यूब न्यूक्लियस हैज नो इम्पॉर्टेंट फंक्शन एंड मे डिजेनरेट. सो इस तरह से जो है वी कैन सी द डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेटोफाइट विच इज डिवाइडेड इनटू प्री पॉलिनेशन डेवलपमेंट एंड पोस्ट पॉलिनेशन डेवलपमेंट एंड दिस इज द होल डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ द डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेटोफाइट. सो इस तरह से पूरी की पूरी जो है डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है. सो आई होप दैट यू लाइक दिस वीडियो. इफ यू डिड देन प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट. थैंक यू.